एक बार की बात है, एक प्यारी सी चिड़िया थी। नाम था चिंकी। वो हमेशा रंग बिरंगे पंखों में उड़ती रहती थी। एक सुबह जब वो उठी, उसके सारे पंख सफेद हो चुके थे। वो रोती हुई जंगल के जानवरों के पास गई। मेरे रंग कहाँ चले गए? बंदर बोला। शायद तुमने किसी का दिल दुखाया हो, खरगोश बोला। या फिर तुमने किसी की मदद नहीं की होगी। चिंकी सोच में पड़ गई। फिर उसने जंगल में हर जानवर की मदद करनी शुरू कर दी। कभी पानी लाकर देती, कभी फल। अगले दिन जब वो सोकर उठी, उसके पंख फिर से रंगीन हो गए। अब चिंकी जान चुकी थी, सच्चे रंग तो अच्छे कर्मों से आते हैं।